आप अपने आप पे ध्यान ही नहीं दे पा रहे हो बिकॉज वी डोंट हैव टाइम बिकॉज ऑफ द लाइव्स दैट वी आर लिविंग इन. व्हाट आर द टाइप ऑफ थॉट्स दैट यू हैव, यू नो, डू यू फील फुलफिल्ड, डू यू फील लाइक यू नो आई हैव अचीव्ड एवरीथिंग. वी आर इजिली एबल टू कनेक्ट विद एनीबडी हु वी वॉन्ट. लाइक सडनली आई कीप क्वेश्चनिंग माई सेल्फ, मेक इट वर्क द वे यू वॉन्ट टू मेक इट वर्क. एवरीथिंग इन दिस यूनिवर्स इज एनर्जी. Hey guys, welcome back to the podcast Beyond the Pain, your journey to self-transformation. So I hope you're doing wonderful in the beginning of 2024. Today's topic is a very important one. So last week I spoke about goal setting and how it's really important for every individual to have goals set for themselves to achieve success in any area of their life. It's not necessarily related to your career. It could be related to your personal development, your health, your family, your relationship, literally anything. It's important that you have goals in life. So I did a poll recently asking my Instagram audience, Instagram family, about whether they feel motivated or consistent at all times. The results of it, I would say, were a little expected because I have encountered a lot of people in my life personally who say that yes, I am motivated, but not all the time. Like there are those times ki matlab josh mein meko ye bhi karna hai, wo bhi karna hai, and that's when they set the goals. But then after like a couple of weeks, a couple of months, they are like, nahi, mere se nahi hoga. So they lack consistency. So if you are one of them who is in a similar situation wherein yes, you feel motivated at times, you have tried to set goals for yourself, you have tried to develop a new habit which is good for you, but somewhere along that journey you basically falter, you basically are like ki nahi mere se nahi ho payega, you lack that consistency and discipline. If that is something that interests you, do keep watching. Now getting started with the first and important motivational myth that many people have. लोग बोलते हैं, जैसे काफ़ी सारे मैंने ऐसे यू नो लीडर्स को सुना है जो कि अपनी पर्सनल डेवलपमेंट की स्टोरी शेयर करते, दे से कि दे आर मोटिवेटेड ऑल द टाइम. दैट इन माई ओपिनियन इज अ मिथ, राइट? मोटिवेशन जो है इट्स लाइक अ स्पार्क, इट्स लाइक अ बर्स्ट ऑफ इमोशंस यू कैन से विच कम्स आउट. कि हाँ, कुछ टाइम पे आपको लगता है कि नहीं यार, मेरे को ये भी करना है, वो भी करना है, मैं बहुत ज़्यादा जोश में सब कुछ अपने गोल सेटिंग कर लूँगा. मोटिवेशन इज़ लाइक दैट. तो वो कुछ टाइम पे ही आप मोटिवेटेड रह सकते हो, नॉट ऑल द टाइम. एवरी इंडिविजुअल आई फील डू नॉट स्टे मोटिवेटेड एट ऑल टाइम्स. आई हैव पर्सनली एक्सपीरियंस दैट एंड दैट्स वाई आई कैन से इट विद गारंटी दैट दिस इज अ मिथ दैट मेनी पीपल हैव दैट मोस्ट सक्सेसफुल पीपल दे आर मोटिवेटेड एट ऑल टाइम्स. नो, दैट इज नॉट राइट. Motivation is that it's like a spark, it's basically fleeting, it's like something that can ignite that fire within you, but it's not good enough to keep the flames running in the long run, if you know what that means. So that is a very important myth that I want to break, and it is completely normal. If you think you are someone who's not motivated at all times, that's okay. Everybody is like that. I am definitely like that. There are times when I am so motivated, मैं ये भी कर लूँगी, वो भी कर लूँगी, एंड देन आई मेक प्लान्स फॉर इट, बट देन आफ्टर अ कपल ऑफ वीक्स, आफ्टर अ कपल ऑफ मंथ्स, आई एम लाइक, आई एम सो टायर्ड, व्हाई डिड आई इवन स्टार्ट दिस, व्हाट एम आई डूइंग. येस, देर विल बी टाइम्स लाइक दैट एंड इट इज़ परफेक्टली नॉर्मल. सो आई होप दैट हैज़ ब्रोकन दैट मिथ ऑफ योर्स ऑन वॉट मोटिवेशन इज. मूविंग ऑन, सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट मोटिवेशन, the very important thing to consider is that there is real power in something called as consistency. Koi bhi aap new habit develop karte ho, like you know, I know someone personally who wants to change their daily routine. They usually wake up at like 11 or 12 a.m. but they really want to change that routine and be a morning person, but unse nahi ho pata. They've tried it so many times but they're not able to. So the thing that they are lacking is consistency and discipline. So there is a real power in consistency right there. Consistency is basically a secret sauce to success. It's like a daily commitment that you have towards your goal, even when no motivation is nowhere to be found, right? तो जब वो पीरियड आता है, रियलिस्टिक पीरियड आता है जिसमें कि आप नहीं मोटिवेटेड हो, आपका मन ही नहीं कर रहा है कि बेड से उठ के कुछ भी करने का, नहीं मन कर, मेरे साथ बहुत बार ऐसा होता है, मेरा नहीं मन करता यार कहीं पर कैमरा ओपन करके रिकॉर्ड करने का. सो दैट इज़ वेयर कंसिस्टेंसी कम्स इन पिक्चर. सो दैट इज़ द सीक्रेट सॉस फॉर मी कंटिन्यूइंग माई यूट्यूब चैनल इवन आफ्टर अ ईयर.
I would say is consistency, and there is a real power in that, which is what I can vouch for and guarantee. If you consistently work towards your goal day in and day out, you will see light at the end of the tunnel. You will see the results that you want to achieve, even if you start questioning yourself, even when there is no motivation to be found within you. So there is a real power in consistency. So I don't know agar aapne suna hai ki nahi, but there is something called as factory model, jisme ki kya hota hai, aapko pata hai factories kya hoti hain, jisme ki bahut matlab machinery hai lagi hui, they are, you know, basically developing something, kuch product bana rahe hain, there is a proper process which people follow, and people come in at a particular time, go out at a particular time, do a certain set of task at a particular time in the order which is designed. To वो होता है फैक्ट्री मॉडल, राइट? सबको इन जनरल तो पता है फैक्ट्री क्या है. सो ये मॉडल जो है रियल लाइफ में भी बहुत काम करता है. दिस इज समथिंग दैट आई पर्सनली फॉलो अ लॉट. तो मेरा जो मोटिवेशनल पीरियड रहता है, जो कुछ कपल ऑफ मंथ्स या कुछ कपल ऑफ वीक्स जिसमें मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड होती हूँ, उसमें मैं अपनी सारी थिंकिंग कर लेती हूँ, राइट? तो जो सब प्रोसेस सेटअप करना है मेरे को, जो सब मेरे को, यूट्यूब का एग्जाम्पल लेती हूँ, राइट? देर आर टाइम्स वेन आई एम अ लॉट मोर मोटिवेटेड देन अदर टाइम्स वेन आई एम नॉट. तो उस टाइम पे मैं अपनी पूरी प्लानिंग कर लेती हूँ कि मुझे किस टॉपिक पे बारे में बात करनी है, उन टॉपिक्स की स्क्रिप्ट क्या होने वाली है. मैं अपना रूटीन बना लेती हूँ, मेरे को वीडियो रिकॉर्डिंग कब करनी है, मेरे को वीडियो स्क्रिप्टिंग कब करनी है, मेरे को एडिटिंग कब करवानी है, वॉट एवर. सो मैं पूरा एक प्रोसेस बना लेती हूँ उस मोटिवेटेड टाइम पीरियड में. तो वो मोटिवेटेड टाइम पीरियड को यूज़ करना भी बहुत ज़रूरी है. अब उसके बाद में भी वन मंथ टू मंथ्स के बाद आई एम नॉट मोटिवेटेड, मेरा नहीं मन कर रहा है, बट स्टिल मैं अपना दिमाग यूज़ नहीं करूँगी उस टाइम पे. मैं सिर्फ जो मैंने अपना प्लान बनाया है, मैं बस बिना सोचे उसको एग्जीक्यूट करूँगी. मैंने एक स्क्रिप्ट लिखी है, मैं बैठ के यहाँ रिकॉर्ड करूँगी, उसको बोलूँगी, अगर मुझे नहीं भी अच्छा लग रहा इवन देन. सो वो मैं फैक्ट्री मॉडल को बहुत ज़्यादा डिलिजेंटली फॉलो करती हूँ, बिकॉज इट हेल्प्स मी टू स्टे कंसिस्टेंट. बिकॉज आई नो इफ आई डू दिस कंसिस्टेंटली ओवर टाइम, आई विल लर्न टू लव दिस प्रोसेस, एंड विच इज़ वॉट हैज़ बेसिकली हैपेंड फॉर मी. सो इफ यू आर समवन हु स्ट्रगल्स विद बीइंग कंसिस्टेंट, दिस इज समथिंग यू शुड डेफिनेटली ट्राई. ये फैक्ट्री मॉडल, पता नहीं मुझे इसका यूनिवर्सल टर्म है कि नहीं, बट मैं उसको फैक्ट्री मॉडल बोलती हूँ, जिसमें कि मैं अपने मोटिवेशनल पीरियड में सब थिंकिंग कर लेती हूँ और सब प्रोसेस बना लेती हूँ, पूरी अपनी डेली रूटीन बना लेती हूँ, मेरे को कब क्या करना है टू गेट द रिजल्ट्स आई वांट. आई डू ऑल दैट प्लानिंग वर्क इन दैट मोटिवेशनल टाइम फ्रेम. फिर जब मैं मोटिवेटेड नहीं रहती हूँ, मैं उसको ब्लाइंडली फॉलो करती हूँ. मैं नहीं सोचती कुछ भी, मैं अपने माइंड में वो ब्लॉकेजेस रखती हूँ, यार मत सोच ज़्यादा, अच्छा है नहीं अच्छा है, किसी को ये वीडियो अच्छी लगेगी नहीं लगेगी, क्या मुझे स्क्रिप्ट को अभी चेंज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए. आई डोंट डू एनी थिंकिंग इन माई नॉन मोटिवेटेड पीरियड्स. मैं बस जो मैंने टाइम पीरियड रखा है, जो मैंने अपनी स्क्रिप्ट बनाई है, आई गो अहेड एंड आई रिकॉर्ड दैट थिंग. अगर आप लोगों ने गेस नहीं किया है, सो इसका वर्ड क्या है, दैट इज़ बेसिकली डिसिप्लिन. So discipline is like a bridge which is between the goal that you want to accomplish and the consistent action that you are taking towards it, right? जैसे factory model मैंने अभी explain किया, वो आपने process design कर लिया, सब कुछ आपने पहले ही planning कर ली, उसको आप with the discipline consistently follow कर रहे हैं, then you will definitely be able to accomplish all the goals. क्योंकि क्या होता है कि अगर हर week आप एक प्रोसेस फॉलो कर रहे हो, मुझे मंडे को ये करना है, यूट्यूब एग्जांपल देती हूँ, एज एन एग्जांपल मुझे मंडे को वीडियो की अपनी स्क्रिप्ट लिखनी है, मुझे मे बी ट्यूसडे को सेकंड रिवीजन करनी है स्क्रिप्ट की, मे बी थोड़ी सी रिसर्च करनी है जस्ट टू मेक श्योर कि स्क्रिप्ट इज 100% राइट, तो मैं दोबारा से स्क्रिप्ट को देखूंगी ट्यूसडे को. वेडनेसडे को आई सेंड इट फॉर एडिटिंग. अगर मैं खुद एडिटिंग करती होती तो आई वुड बी स्पेंडिंग 2 days ऑन एडिटिंग और 1 day ऑन एडिटिंग बेस्ड ऑन वॉट एवर योर प्रोफिशियंसीज, बट आई बेसिकली आउटसोर्स दी एडिटिंग. So I will send that script for editing on Wednesday so that even I'm giving my editor the time to basically get the script review and whatever. So 2 days I'll keep for review, and then after that on a particular day, maybe on a Sunday is when I'm going to sit and write, upload the video, I'm going to design the thumbnail for it, I'm going to write the description and title and everything. So मैंने ये अपने 1 week का पूरा process को एक बार design कर लिया है. अब एवरी वीक नॉन स्टॉप विदाउट थिंकिंग आई विल एग्जीक्यूट इट. तो क्या होगा जब मैं 3 weeks 4 weeks 5 weeks पे ये कंसिस्टेंटली करूँगी, लुकिंग बैक आई हैव सीन कि मैंने
अपनी 5 या 6 वीडियोस अपलोड कर दी हैं, उस पे रिजल्ट्स क्या आए, आई डोंट वरी अबाउट इट सो मच, मुझे पता है दैट आई एम पुटिंग एन एफर्ट एवरी वीक। अब ये रिजल्ट्स देख के आई विल बी मोटिवेटेड अगेन, वो जो मेरा मोटिवेशनल पीरियड आएगा दैट आई विल यूज फॉर स्ट्रेटजाइजिंग अगेन, दैट आई यूज फॉर लुकिंग बैक कि मेरे इस पिछले 4-5 वीक्स की प्रोग्रेस में क्या ठीक गया क्या ठीक नहीं किया, शुड आई चेंज माई प्रोसेस, शुड आई चेंज द टाइप ऑफ वीडियोज दैट आई एम मेकिंग। तो वो जो दोबारा मोटिवेशनल बर्स्ट आया है आपके अंदर, उसको आप फिर से यूटिलाइज करो टू री स्ट्रेटजाइज ऑन हाउ यू वॉन्ट टू कंटिन्यू अचीविंग योर गोल्स, राइट। वो मे बी एक मंथ के लिए आप बहुत मोटिवेटेड हो, आपने प्लान चेंज कर लिया वॉट एवर, या प्लान सेम रहा, दैट इज ऑल्सो ओके। बट अगर आप दोबारा मोटिवेटेड हो उस पीरियड में, तो यूजुअली थोड़ा सा आप स्ट्रेटेजिकली उसको चेंज करोगे टू अचीव योर गोल फास्टर, मे बी, आई डोंट नो। सो उसके बाद दोबारा वही पीरियड आएगा वेर इन यू आर नॉट मोटिवेटेड, ये कंसिस्टेंटली फैक्ट्री मॉडल को वर्क करो। सो दिस गोज ऑन इन साइकिल, इफ यू सी एट द एंड ऑफ इट यू विल बी इन अ गुड प्लेस। नाउ एट द एंड, नाउ टुडे आई एम रिकॉर्डिंग दिस वीडियो इन December 2023, मैंने अपनी पहली वीडियो रिकॉर्ड की थी एंड अपलोड की थी December 2022। मैंने ये सेम मॉडल फॉलो किया है, जिसमें कि आई हैव बीन मोटिवेटेड अ लॉट एट मेनी टाइम्स, देर हैव बीन टाइम्स वेर आई हैव नॉट बीन मोटिवेटेड, बट नाउ वेन आई लुक बैक आई एम प्राउड ऑफ माई सेल्फ दैट येस कंसिस्टेंटली आई हैव बीन डिसिप्लिन की आई हैव बीन डिसिप्लिन दैट एवरी वीक विदाउट फेल आई हैव अपलोडेड माई वीडियो, दैट इज वॉट माई गोल वॉज। तो ये फैक्ट्री मॉडल वर्क्स वंडरफुली वेल इफ यू वॉन्ट टू स्टे कंसिस्टेंट, ऑल राइट। सो आई वुड हाईली रिकमेंड दैट, अगर आपको मुश्किल हो रही है डिसिप्लिन रहने में, अगर आपको मुश्किल हो रही है कंसिस्टेंट रहने में, आई एम स्टिल गोइंग टू शेयर अ कपल ऑफ टिप्स विद यू, सो डू कीप वॉचिंग। इट्स अ 5-step प्रोसेस। सबसे पहला, सेट क्लियर गोल, सबसे ही पहला और सबसे जरूरी। मैंने थोड़ा सा ये अपने प्रीवियस वीडियो में भी इसको हाईलाइट किया था, इसकी इंपॉर्टेंस, बट इट इज़ क्लियर गोल्स सेट करना बहुत जरूरी है कि भाई आप करना क्या चाहते हो, वॉट इज योर गोल, वो एग्जैक्टली उसको डिफाइन करो कि वो गोल क्या है। स्टार्टिंग अ यूट्यूब चैनल इज नॉट अ गोल, राइट। वो तो आप एक दिन में स्टार्ट कर दिया, हो गया, तो दैट इज नॉट अ गोल दैट यू आर गोइंग कंटिन्यू फॉलोइंग। इज योर गोल रीचिंग एक्स नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स, इज योर गोल रीचिंग एक्स नंबर ऑफ व्यूज, इज योर गोल रीचिंग एक्स अमाउंट ऑफ वॉच टाइम, और इज योर गोल मे बी कोलैबोरेटिंग विद समवन, और इज योर गोल दैट दीज नंबर्स डोंट मैटर, आई एम गोइंग टू कंसिस्टेंटली अपलोड वीडियोज, विच वॉज माई गोल। सो वॉट इज दैट क्लियर गोल, इसको हम लोग डिफाइन करने के लिए एक होता है स्मार्ट वे टू डिफाइन गोल्स, आई विल प्रोबेबली डू अ सेपरेट वीडियो फॉर दैट, बट आर गोल्स नीड टू बी वेरी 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 स्पेसिफिक। स्मार्ट होता है स्पेसिफिक, मेजरेबल, एक्शनेबल, आई थिंक हाउ मच टाइम इट्स गोइंग टू टेक, समथिंग लाइक दैट, आई विल डू अ सेपरेट वीडियो फॉर इट। बट अ डिफाइनिंग अ वेरी वेरी क्लियर गोल इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, क्योंकि आपको पता है कि आप क्या अचीव करना चाहते हो एग्जैक्टली। सो दैट इज अ वेरी फर्स्ट स्टेप इफ यू आर ट्राइंग टू चेंज समथिंग इन योर लाइफ। आफ्टर यू डिफाइन द गोल, द सेकेंड थिंग टू डू इज क्रिएट अ रूटीन, जो कि मैंने फैक्ट्री मॉडल में बहुत अच्छी तरह बोला है कि आपको अपनी रूटीन बनाओ अपने 7 दिन को। अगर आपको संडे को नहीं करना, सैटरडे को नहीं करना, दैट्स ऑल्सो ओके, अपने 5 days की रूटीन बनाओ। आई पर्सनली डोंट डू मच ऑन संडेज, स्पेशली सैटरडेज को भी मैं बहुत लाइट रखती हूँ, तो मैंने अपनी रूटीन इस तरह से बनाई। सो वो आप रूटीन बनाओ कि आप अपने 7 दिन में क्या करोगे उस गोल को अकम्प्लिश करने के लिए। नाउ इफ यू हैव बीन फॉलोइंग मी, यू नो दैट आई एम वर्किंग फुल टाइम, आई हैव 2 kids, आई हैव रिसेंटली शिफ्टेड टू अ न्यू कंट्री, तो मेरे लिए भी एवरीथिंग इज वेरी मच ओवरवेलमिंग। आई ऑल्सो लैक टाइम, राइट, लेकिन उसके बावजूद आई मेक श्योर दैट आई एम टेकिंग आउट टाइम फॉर द गोल्स दैट आई हैव सेट फॉर माई सेल्फ। जैसे यूट्यूब के एग्जाम्पल है, देर आर अदर गोल्स दैट आई एम ऑल्सो यू नो वर्किंग ऑन एज आई एम लिटरली स्पीकिंग, बट यूट्यूब जो कि अभी हम डिस्कस करें, इसके लिए मैंने अपनी एक रूटीन बनाई है, मंडे को मैं क्या करूँगी, ट्यूजडे को क्या करूँगी, कब करूँगी, तो वो टाइम टेबल बनाना बहुत ज़रूरी है। अब हम सब बोलते हैं कि हमारे पास तो टाइम ही नहीं है, सो आई डोंट बिलीव दैट BS, बिकॉज आई एम ऑल्सो इक्वली वर्किंग, आई हैव इक्वल नंबर ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज, डिस्पाइट दैट आई एम टेकिंग आउट टाइम फॉर वर्किंग ऑन माई गोल्स। सो इफ आई एम, यू टू कैन। सो इट्स रियली इम्पॉर्टेंट दैट यू क्रिएट दैट रूटीन
wherein you are working on your goals. क्योंकि उस रूटीन में जरूरी है डिफाइन करना कि आप किस टाइम पे करोगे. मेरे केस में भी ये नहीं है कि मैं पूरे दिन में कभी भी मन किया तो शूट कर सकती हूँ. आई कांट डू इट, आई डोंट हैव द लग्जरी, क्योंकि मेरा सुबह ऑफिस है, उसके बाद मेरे बच्चे भी हैं, आई हैव टू कुक ऑल्सो, आई हैव टू डू हाउस होल्ड वर्क ऑल्सो एंड एवरीथिंग गोज. सो उसके बावजूद मैंने एक घंटा अपने लिए सुबह निकाला है विच वर्क्स आउट फॉर मी, विच इज़ वेन आई वर्क ऑन दीज थिंग्स, और एक इवनिंग में मैंने निकाला है विच इज़ वेन आई वर्क ऑन दीज थिंग्स. सो वो रूटीन क्रिएट करना बहुत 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 ज़रूरी है अपने लिए अगर आप कुछ भी लाइफ में अचीव करना चाहते हो. थर्ड थिंग दैट यू नीड टू डू इज यू नीड टू स्टार्ट स्मॉल. ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप जो गोल डिफाइन कर रहे हो, ये नहीं कि इतना बड़ा गोल डिफाइन कर लिया जो कि अचीव करना ही मुश्किल है. तो पहला थोड़े से शुरू करो. अगर आपका गोल है मे बी बी अ बिजनेस वूमन एज एन एग्जाम्पल, सो वॉट बिजनेस डू यू वॉन्ट टू बी इन. तो बींग अ बिजनेस वूमन फर्स्ट ऑफ ऑल इज अ वेरी ब्रॉड थिंग टू से. उसको थोड़ा सा और ड्रिल डाउन करके बी वेरी स्पेसिफिक कि किस बिजनेस में घुसना चाहते हो. तो उसका सबसे स्मॉलेस्ट गोल बनाओ कि फर्स्ट ऑफ ऑल मे बी द फर्स्ट गोल विच यू हैव इज हैव अ बिजनेस स्ट्रैटेजी इन प्लेस, कि आप बिजनेस किस पे चलाओगे. दैट कुड बी द फर्स्ट वेरी सिंपल गोल दैट यू क्रिएट फॉर योर सेल्फ. सो इट्स इंपॉर्टेंट दैट यू क्रिएट दीज स्मॉलर गोल्स फॉर योर सेल्फ सो दैट यू आर नॉट बर्नड आउट. क्या होगा अगर आप एक बड़ा गोल अपने लिए सेट करोगे तो उसको अचीव करने में भी आपको इतना टाइम लग जाएगा कि आप बीच में मोटिवेट ही होना बंद हो जाओगे. यू विल नॉट बी कॉन्फिडेंट एंड यू विल बी लाइक यार कुछ हो तो रहा नहीं है, आई डोंट वॉन्ट टू डू दिस. सो स्टार्ट आउट स्मॉल. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सेट क्लियर गोल्स विच विल बी कम्प्लीटेड इन नियर फ्यूचर, और फिर उसके बाद बड़े बड़े गोल्स यू कैन कीप सेटिंग फॉर योर सेल्फ. फोर्थ पॉइंट इज ट्रैकिंग योर प्रोग्रेस. ये मैंने स्टार्ट आउट स्मॉल वाला पॉइंट क्यों मेंशन किया है, बिकॉज यू नो यू वॉन्ट टू मेक श्योर यू आर tracking these successes you have, you are celebrating all those small victories that you have so that you feel ki haan yaar main bhi kuch kar rahi hu. Wo ek human tendency hai that we feel good agar hamari to do list mein kuch check ho gaya, we feel good. So wo small goals set karoge, apni progress ko continuously track karte jaoge. Ek saal ka goal mat set karo, ek mahine ka, do mahine ka, matlab agar aap 6 mahine ka goal set kar rahe ho तो उसमें से हर महीने में उसकी प्रोग्रेस को ट्रैक करो. मेरे केस में जैसे यूट्यूब में मेरी प्रोग्रेस क्या थी, एवरी वीक आई वॉज ट्रैकिंग कि हाँ वीडियो टाइम पे अपलोड हो रही है कि नहीं हो रही. दैट वॉज माई वे ऑफ ट्रैकिंग प्रोग्रेस. सो दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. द लास्ट स्टेप विच हैज़ हेल्प्ड मी स्टे कंसिस्टेंट इज हैविंग एन अकाउंटेबिलिटी पार्टनर. व्हाट डज दैट मीन इज कि यू बेसिकली हैव अ कम्युनिटी ऑफ पीपल हु यू आर फॉलोइंग, हु यू आर मे बी इन डायरेक्ट टच विद, एंड यू कैन बेसिकली से कि हाँ यार सभी हम लोग एक ही गोल के डायरेक्शन में जा रहे हैं. यू विल फील अकाउंटेबल. अब मेरे केस में इवन दो आई एम टेलिंग यू टू हैव एन अकाउंटेबल पार्टनर, आई डोंट हैव लाइक अ पर्सन हु आई टॉक विद अबाउट यूट्यूब चैनल, क्योंकि मेरे फ्रेंड सर्कल में किसी का यूट्यूब चैनल नहीं है. तो ये वाली मैं बात ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में डिस्कस नहीं कर सकती बिकॉज पीपल डोंट गेट वाई यूट्यूब चैनल इज इम्पॉर्टेंट ऑल ऑफ दैट, राइट. तो द वे आई फाइंड एन अकाउंटेबिलिटी पार्टनर फॉर माई सेल्फ इज ऑनलाइन. जो अदर कॉन्टेंट क्रिएटर्स हैं उनको मैं फॉलो करती हूँ, उनकी जर्नी को फॉलो करती हूँ, उनकी वीडियोज़ एंड ऑल को देखती हूँ, उनके पर्सनल एक्सपीरियंसेस को रीड करती हूँ. सो आई नो कि यार मेरा भी यही पाथ है. तो आई फील अ लिटिल अकाउंटेबल कि हाँ यू नो वी आर ऑन द सेम जर्नी एंड आई फील गुड अबाउट इट. सो दैट कम्युनिटी, इवन दो फॉर मी इट इज़ वर्चुअल, अगर आपका कोई है ऐसा पर्सन जो कि सिमिलर गोल अचीव करना चाहते हैं, यू बोथ कैन पेयर अप टुगेदर एंड वर्क. And that will be the best case scenario. As I told, in my case, I don't have like a physical person sitting in front of me who I discuss things with. I just have other content creators that I follow and read and stuff like that. So that is a very important fifth step if you want to stay consistent and you want to achieve your goals and basically stick to the habit of achieving these goals regularly. So with that, I am going to end the video. I hope that has given you some context into how can you stay consistent with any new habit that you're starting. Being motivated is good, but there is nothing like being consistent and disciplined, because consistency and discipline is what's going to help you achieve goals. Motivation is not. It's like that burst. It's not going to stay so long. So be consistent, be disciplined,
happy achieving the goals that you want to. I wish you all a wonderful, wonderful new year. I am glad I chose this topic for the beginning of this year because usually hum new year ke time pe bahut sare goals set karte hain. Mushkil hame aati unko follow up karne mein. So I hope this video provides you the help that you need today. I hope this is something that you wanted to hear today ki you are not alone. Everybody faces this challenge when it comes to sticking to a habit and achieving any goal that they want to, but there is a way around. The successful people who say that they are motivated all times is a myth, so don't listen to that. All of them have been disciplined in their lives and that's why they are where they are, and you too can be at that place. So follow that routine, do this 5-step process. It's going to be wonderful. I hope you achieve all the goals that you want to in this year, and 2024 turns out to be the amazing, amazing year for you. All right. Do let me know via comments below on what your experience has been following this 5-step method and this factory model. I don't know if there's a term for it, but I call it that and I follow it religiously. But do let me know via comments below. Until then, I'm going to see you all next week. Bye-bye.